कामायनी के लज्जा सर्ग में यह चित्रित किया गया है कि पूर्णिमा की सुहावनी रात में मनु के प्रेमोद्गार सुनकर श्रद्धा के मन में जो भी प्रणय भावना प्रबल हो उठती है, उसके हृदय में तीव्रता के साथ लज्जा मनोभाव भी उदय होता है। पर वह यह नहीं समझ पाती कि यह कौन सा मनोभाव है। इस प्रकार एक दिन संध्या के समय वह एकांत में बैठी हुई यह प्रश्न करती है कि जिस प्रकार नन्ही कली स्वयं को कोमल एक नवीन पत्तों में छिपा लेती है, उसी प्रकार तुम कौन हो जो अपने सुंदर अंचल में स्वयं को छिपाने का प्रयत्न करती हो। साथ ही जिस प्रकार संध्या समय धूल एवं अंधकार के कारण चारों ओर फैले हुए धुएं के आवरण में दीपक की लौ कुछ चमकती हुई दिखाई देती है, उसी प्रकार अपने तट से अपने सौंदर्य को प्रकाशित करती हुई कौन हो। श्रद्धा कह रही है कि लज्जा का आंचल पड़ते ही मेरे सभी अंग भोग के समान कोमल हो रहे हैं और न जाने क्यों अपने आप ही मैं सिमटती सी जा रही हूँ, तथा इस संकोच भावना के कारण मुझे ऐसा प्रतीत होता है कि जैसे कोई मेरी हंसी उड़ा रहा है। इस प्रकार श्रद्धा ने यहाँ स्पष्ट करना चाहा है कि लज्जा के उदय होने पर शरीर कोमल हो जाता है और वह लचकने लगता है तथा हृदय में संकोच की भावना भी प्रबल हो उठती है। लज्जा सर्ग में छायावादी काव्य के सौंदर्य का अद्भुत दर्शन होता है। सुने कैसे कवि ने नायिका श्रद्धा के मनोभावों का हृदयहारी चित्रण किया है। कोमल किसले के अंचल में नहीं कलिका ज्यों छिपती सी, गोधूली के धूमिल पट में दीपक के स्वर दीप्ति सी। मंजूर स्वप्नों की विस्मृति में मन का उन्माद निखरता ज्यों, सुरभित लहरों की छाया में बुल्ले का विभव बिखरता ज्यों। वैसी ही माया में लिपटी अधरों पर उंगली धरे हुए, माधव के सरस कुतूहल का आंखों में पानी भरे हुए। नीरव निशीथ में लतिका सी तुम कौन आ रही हो बढ़ती, कोमल बाहें फैलाए सी आलिंगन का जादू पड़ती। किन इंद्रजाल के फूलों से लेकर सुहाग कण राग भरे, सिर नीचा हो गूंथ रही माला जिससे मधुधार ढरे। पुलकित कदम्ब की माला सी पहना देती हो अंतर में, झुक जाती है मन की डाली अपनी फलभरता के डर में। वरदान सदृश हो डाल रही नीली किरणों से बना हुआ, यह अंचल कितना हल्का सा कितने सौरभ से सना हुआ। सब अंग मोम से बनते हैं, कोमलता में बल खाती हूँ, मैं सिमट रही सी अपने में परिहास गीत सुन पाती हूँ। स्मृत बन जाती है तरल हंसी नैनों में भर कर बांकपना, प्रत्यक्ष देखती हूँ सब जो वह बनता जाता है सपना। मेरे सपनों में कलरव का संसार आंख जब खोल रहा, अनुराग समीरों का तिरता था इतराता सा डोल रहा। अभिलाषा अपने यौवन में उठती उस सुख के स्वागत को, जीवन भर के बल वैभव से सत्कृत करती दुरागत को। किरणों का रज्जु समेट लिया जिसका अवलंबन ले चढ़ती, रस के निर्झर में धंसकर मैं आनंद शिखर के प्रति बढ़ती। छूने में हिचक देखने में पलकें आंखों पर झुकती हैं, कलरव परिहास भरी गूंजे अधरों तक सहसा रुकती हैं। संकेत कर रही रोमाली चुपचाप बरसती खड़ी रही, भाषा बन भवों की काली रेखा सी भ्रम में पड़ी रही। तुम कौन हृदय की परवशता सारी स्वतंत्रता छीन रही, स्वच्छंद सुमन जो खिले रहे जीवन वन से ही बीन रही। संध्या की लाली में हंसती उसका ही आश्रय लेती सी, छाया प्रतिमा गुनगुना उठी श्रद्धा का उत्तर देती सी। इतना न चमत्कृत हो बाले अपने मन का उपकार करो, मैं एक पकड़ हूँ जो कहती ठहरो कुछ सोच विचार करो। अंबर चुंबी हिम श्रृंगों से कलरव कोलाहल साथ लिए, विद्युत की प्राणमयी धारा बहती जिसमें उन्माद लिए। मंगल कुमकुम की श्री जिसमें निखरी हो उषा की लाली, भोला सुहाग इठलाता हो
ऐसी हो जिसमें हरियाली हो, नैनों का कल्याण बना आनंद सुमन सा विकसा हो, वासंती के वन वैभव में जिसका पंचम स्वर पिकसा हो, जो गूंज उठे फिर नस नस में मूर्छना समान मचलता सा, आंखों के सांचे में आकर रमणीय रूप बन ढलता सा, नैनों की नीलम की घाटी जिस रस घन से छा जाती हो, वह कौंध की जिससे अंतर की शीतलता ठंडक पाती हो, हिल्लोल भरा हो ऋतुपति का गोधूली की सी ममता हो, जागरण प्रात सा हंसता हो जिसमें मध्याह्न निखरता हो चकित निकल आई सहसा जो अपनी प्राची के घर से, उस नवल चंद्रिका सा बिछले जो मानस की लहरों पर से, फूलों की कोमल पंखड़ियां बिखरे जिसके अभिनंदन में, मकरंद मिलाती हो अपना स्वागत के कुमकुम चंदन में, कोमल किसले मरमर रव से जिसका जय घोष सुनाते हो, जिसमें दुख सुख मिलकर मन के उत्सव आनंद मनाते हो, उज्ज्वल वरदान चेतना का सौंदर्य जिसे सब कहते हैं, जिसमें अनंत अभिलाषा के सपने सब जगते रहते हैं, मैं उसी चपल की धात्री हूँ, गौरव महिमा हूँ सिखलाती, ठोकर जो लगने वाली है उसको धीरे से समझाती, मैं देव सृष्टि की रति रानी निज पंचवाण से वंचित हो, बन आवर जना मूर्त दीना अपनी अतृप्त सी संचित हो, अवशिष्ट रह गई अनुभव में अपनी अतीत सफलता सी, लीला विलास की खेद भरी अवसादमयी श्रम दलिता सी, मैं रति की प्रतिकृति लज्जा हूँ, मैं शालीनता सिखाती हूँ, मतवाली सुंदरता पग में नूपुर सी लिपट मनाती हूँ, लाली बन सरल कपोलों में आंखों में अंजन सी लगती, कुंचित अलकों सी घुंघराली मन की मरोर बनकर जगती, चंचल किशोर सुंदरता की मैं करती रहती रखवाली, मैं वह हल्की सी मसलन हूँ जो बनती कानों की लाली, हाँ ठीक, परंतु बताओगी मेरे जीवन का पथ क्या है, इस निविड़ निशा में संस्कृति की आलोकमयी रेखा क्या है, यह आज समझ तो पाई हूँ मैं दुर्बलता में नारी हूँ, अवयव की सुंदर कोमलता लेकर मैं सबसे हारी हूँ, पर मन भी क्यों इतना ढीला अपने ही होता जाता है, घनश्याम खंड सी आंखों में क्यों सहसा जल भर आता है, सर्वस्व समर्पण करने की विश्वास महातरु छाया में, चुपचाप पड़ी रहने की क्यों ममता जगती है माया में, छाया पथ में तारक द्युति सी झिलमिल करने की मधुलीला, अभिनय करती क्यों इस मन में कोमल निरीहिता श्रमशीला, निस्संबल होकर तिरती हूँ इस मानस की गहराई में, चाहती नहीं जागरण कभी सपने की इस सुगराई में, नारी जीवन का चित्र यही क्या विकल रंग भर देती हो, स्फुट रेखा की सीमा में आकार कला को देती हो, रुकती हूँ और ठहरती हूँ पर सोच विचार न कर सकती, पगली सी कोई अंतर में बैठी जैसे अनुदिन बकती, मैं जभी तोलने क्या करती उपचार स्वयं तुल जाती हूँ, भुजलता फंसा कर नर तरु से झूले सी झोंके खाती हूँ, इस अर्पण में कुछ और नहीं केवल उत्सर्ग छलकता है, मैं दे दूं और न फिर कुछ लूं इतना ही सरल झलकता है, क्या कहती हो ठहरो नारी संकल्प अश्रु जल से अपने, तुम दान कर चुकी पहले ही जीवन के सोने से सपने, नारी तुम केवल श्रद्धा हो विश्वास रजत नग पग तल में, पीयूष स्रोत सी बहा करो जीवन के सुंदर समतल में, देवों की विजय दानवों की हारों का होता युद्ध रहा, संघर्ष सदा और अंतर में जीवित रह नित्य विरुद्ध रहा, आंसू से भीगे अंचल पर मन का सब कुछ रखना होगा, तुमको अपनी स्मृति रेखा से यह संधि पत्र लिखना होगा, तुमको अपनी स्मृति रेखा से यह संधि पत्र लिखना होगा।